Now, Carrier's method. By this method, we carry the estimation of halogens. That is, we determine the percentage of halogens in a given organic compound by Carrier's method. Estimation of halogens which are represented by X is carried out by Carrier's method. The halogens may be chlorine or bromine or iodine. So by this method, we determine the percentage of chlorine, bromine or iodine or halogens in a given organic compound. In other words, we can say that estimation of halogen is carried out by this method, that is Carrier's method. Is vidhi se hum kisi bhi carbonic yogic mein halogen ka aankalan karte hain. Halogen chlorine, bromine ya iodine ho sakte hain. Arthat hum kisi diye gaye carbonic yogic mein halogen ki pratishat matra nikalte hain. In this method, the weighed organic compound containing halogens is heated strongly with fuming nitric acid HNO3 and silver nitrate solution. In a sealed tube which is called as Carrier's tube, which is called as Carrier's tube. This is Carrier's tube. Here organic compound is taken in small open test tube, and here we fill. This is organic compound. And this is concentrated HNO3 plus AgNO3. This AgNO3 is always taken in excess.
This is carrier's tube. Carrier's tube is heated strongly. Carrier's tube is heated strongly. इस विधि में हम कार्बनिक यौगिक को कंसंट्रेटेड HNO3 और एजोनिक 3 के साथ एक सील्ड ग्लास ट्यूब में लेते हैं, जिसको हम कैरियर ट्यूब कहते हैं, और इसको बहुत अधिक उच्च तापक्रम पर गर्म किया जाता है. नाउ व्हाट हैपेंस, द हैलोजन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड is oxidized to halogen acid HX. Which react with AgNO3 solution to give precipitate of AgX for AgCl white PPT. It is white PPT soluble in ammonia solution. For AgBr, it is yellow PPT. Soluble in ammonia solution. For AgI, again it is yellow PPT, but insoluble in ammonia solution. In this way, X from organic compound plus HNO3 oxidation HX, HX plus AgNO3 giving you AgX plus AgX plus HNO3. This is precipitate now when organic compound having halogens are heated with HNO3, what happens? The halogen of organic compound is oxidized to halogen acid. This halogen acid react with AgNO3 forming the precipitate of AgX. If Cl atom is there, then if it is AgCl, the precipitate will be white. If it is AgBr, the precipitate will be yellow, soluble in ammonia solution. If it is AgI, the precipitate will be yellow but insoluble in ammonia solution, while white precipitate of AgCl will also be soluble in ammonia solution. In this way, it is oxidized to HX, and in this way we get the
प्रेसिडेंट ऑफ एजीएक्स। अब इस विधि में क्या होता है कि जब हम कार्बनिक यौगिक जिसके अंदर हैलोजन है एचओनिक थ्री के साथ और एजिनो थ्री के साथ जब हम उसको उच्च तापक्रम पर गर्म करते हैं या बॉइल करते हैं तो हैलोजन जो है वो एचएक्स में ऑक्सीकृत हो जाता है एचओनो थ्री के द्वारा, बिकॉज द एचओनो थ्री इज एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। वो एचओनो थ्री एक प्रबल ऑक्सीकारक है, वो उसको एचएक्स में ऑक्सीकृत कर देता है। ये एचएक्स एचओनो थ्री से प्रतिक्रिया करके एजीएक्स का अवक्षेप देता है। अगर ये AgCl का अवक्षेप है तो ये व्हाइट होगा जो कि अमोनिया सॉल्यूशन में घुलनशील होगा। अगर ये AgBr का अवक्षेप है तो पीला होगा जो कि अमोनिया विलयन में घुलनशील होगा। अगर ये AgI का अवक्षेप है तो ये भी पीला होगा परंतु अमोनिया सॉल्यूशन में अघुलनशील होगा। और इस प्रकार से हमको ये AgS का प्रेसिडेंट मिलेगा, ये इन प्रतिक्रियाओं के द्वारा दिखाया गया है। नाउ वी फिल्टर AgS PPT and wash it and make it dry. Now we weighing of the PPT of AgX takes place. Now we calculate the percentage of halogen in a given organic compound from weight of AgX by using direct formula. Now we filter this precipitate of AgX, we wash it by water, repeatedly it is washed by the water, then it is dried. After drying, the weighing of this precipitate takes place and we calculate the percentage of halogen in the given organic compound with the help of weight of AgX by using direct formula. Now these formulae are, is AgX ke avchhep ko chhan lete hain और जल द्वारा बार बार धो लेते हैं, इसको सुखा लेते हैं, इसका भार निकाल लेते हैं और इस AgX के भार से हम दिए गए कार्बनिक यौगिक में हैलोजन की प्रतिशत मात्रा निकालते हैं सीधे सूत्र का उपयोग करते हुए। ये सूत्र इस प्रकार है, परसेंटेज एक्स इक्वल टू एटॉमिक वेट ऑफ हैलोजन एक्स इंटू वेट ऑफ AgX इंटू 100 अपॉन मॉलिकुलर वेट ऑफ AgX इंटू वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड। दिस इज जर्नल फार्मूला, ये सामान्य सूत्र, दिस इज जर्नल फार्मूला फॉर कैलकुलेशन ऑफ परसेंटेज ऑफ हैलोजन इन ए गिवन ऑर्गेनिक कंपाउंड। ये किसी भी कार्बनिक यौगिक में हैलोजन को प्रतिशत मात्रा निकालने का सामान्य सूत्र है। नाउ फॉर परसेंटेज ऑफ क्लोरीन एटॉमिक वेट ऑफ क्लोरीन
into weight of AgCl into 100 upon molecular weight of AgCl into weight of organic compound. Or percentage chlorine is equal to atomic weight of chlorine is 35.5 into weight of AgCl into 100 and molecular weight of AgCl is 143.5 into weight of organic compound. This is for chlorine element. This is for the percentage of chlorine element. Ye chlorine tatv ki pratishat matra ke liye. In the same way for percentage of bromine. Percentage bromine atomic weight of bromine into weight of AgBr into 100 upon molecular weight of AgBr into weight of organic compound. Or percentage bromine atomic weight of bromine is 80 into weight of AgBr into 100 and atomic weight of AgBr and molecular weight of AgBr is 188 into weight of organic compound. This is for calculation of percentage of bromine in an organic compound. Ya kisi carbonic yogic mein bromine ki pratishat matra nikalne ke liye hai. Percentage iodine. Atomic weight of iodine into weight of AgI into 100 upon molecular weight of AgI into weight of organic compound. Or percentage iodine is equal to atomic weight of iodine is 127 into weight of AgI into 100 and molecular weight of AgBr is molecular weight of AgI is 235 into weight of organic compound. By this formula we can determine the percentage of iodine in a given organic compound. Is sutra se kisi diye gaye yogik mein hum iodine ki pratishat matra nikal sakte hain.
न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स ऑन परसेंटेज ऑफ हैलोजन्स इन ऑर्गेनिक कंपाउंड, कार्बनिक यौगिकों में हैलोजन की प्रतिशत मात्रा निकालने पर आंकिक प्रश्न, और ऑन एस्टिमेशन ऑफ हैलोजन्स इन ऑर्गेनिक कंपाउंड या कार्बनिक यौगिकों में हैलोजन के आंकलन पर आंकिक प्रश्न। क्वेश्चन नंबर वन, 0.1170 ग्राम ऑफ एन ऑर्गेनिक कंपाउंड ऑन हीटिंग विद कंसंट्रेटेड HNO3 एंड सिल्वर नाइट्रेट इन ए कैरियस फर्नेस सीयर, सो मैनी कैरियस ट्यूब्स आर प्लेस्ड इन ए फर्नेस एंड दैट कॉन्स्टिट्यूट ए कैरियस फर्नेस, बहुत सी कैरियस ट्यूब्स को एक फर्नेस में रखा जाता है। गेव 0.42 ग्राम ऑफ AgCl, फाइंड द परसेंटेज ऑफ क्लोरीन एलिमेंट इन ऑर्गेनिक कंपाउंड, किसी कार्बनिक यौगिक को जिसके 0.117 ग्राम को सांद HNO3 और सिल्वर नाइट्रेट के साथ कैरियर फर्नेस में गर्म किया गया, तो हमको 0.42 ग्राम AgCl के मिले, तो उस कार्बनिक यौगिक में क्लोरीन की प्रतिशत मात्रा ज्ञात करो। नाउ सॉल्यूशन, इसका हल, परसेंटेज क्लोरीन इज इक्वल टू एटॉमिक वेट ऑफ क्लोरीन दैट इज 35.5 इंटू वेट ऑफ AgCl इंटू 100 डिवाइडेड बाई मॉलिक्यूलर वेट ऑफ AgCl दैट इज इट इज 143.5 इंटू वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड। नाउ पुटिंग द वैल्यूज, वेट ऑफ AgCl दिस इज 35.5 इंटू वेट ऑफ AgCl इज 0.42 इंटू 100 एंड इट इज 43.5 एंड इट इज वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड इज 0.1170। ऑन कैलकुलेशन वी विर परसेंट दो, देयरफॉर द क्लोरीन विल बी 88.80%। दिस क्लोरीन परसेंटेज ऑफ क्लोरीन विल बी 88.80%। अब हम यहां पर ये सूत्र, इस सूत्र का प्रयोग करेंगे, AgCl का वेट 0.42 है तो यहां हमने उसका मान रख दिया, और कार्बनिक यौगिक का भार 0.1170 ग्राम उसको हमने यहां रखा, जब हम इसका परिकलन करेंगे तो क्लोरीन की प्रतिशत मात्रा 88.80% निकलेगी। नाउ क्वेश्चन नंबर टू, 0.5264 ग्राम ऑफ सिल्वर ब्रोमाइड AgBr इज ऑब्टेन फ्रॉम 0.15 ग्राम ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड, कैलकुलेट द परसेंटेज ऑफ ब्रोमीन एलिमेंट इन ऑर्गेनिक कंपाउंड, द स्टडीज वर डन फ्रॉम द कैरियस मेथड। जीरो पॉइंट फाइव टू सिक्स फोर ग्राम ऑफ सिल्वर ब्रोमाइड AgBr इज ऑब्टेन फ्रॉम 0.5124 ग्राम ऑफ एन ऑर्गेनिक कंपाउंड, कैलकुलेट द परसेंटेज ऑफ ब्रोमीन एलिमेंट इन ऑर्गेनिक कंपाउंड फ्रॉम कैरियस मेथड। नाउ किसी कार्बनिक यौगिक से कैरियस विधि में, किसी कार्बनिक यौगिक के 0.5264 ग्राम से हमको कैरियस विधि में किसी कार्बनिक यौगिक के 0.512 ग्राम
से हमको 0.5264 ग्राम सिल्वर ब्रोमाइड मिला, तो इसमें इस कार्बनिक यौगिक में ब्रोमीन की प्रतिशत मात्रा क्या होगी? नाउ सॉल्यूशन, परसेंटेज ब्रोमीन इज इक्वल टू एटॉमिक वेट ऑफ ब्रोमीन विच इज 80 इंटू वेट ऑफ AgBr इंटू 100 अपॉन मॉलिकुलर वेट ऑफ AgBr इज 188 इंटू वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड. नाउ पुटिंग द वैल्यू ऑफ वेट ऑफ AgBr, 80 इंटू वेट ऑफ AgBr इज 0.5264 इंटू 100 अपॉन 188 एंड वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड इज 0.5124. ऑन कैलकुलेशन इट विल कम 43.71%. किसी कार्बनिक यौगिक के 0.124 ग्राम से हमें AgBr के 0.5264 ग्राम मिले, तो उस कार्बनिक यौगिक में Br तत्व की प्रतिशत मात्रा क्या होगी? इसके लिए हम यह सूत्र यूज करेंगे. यहां पर AgBr का भार रख देंगे और AgBr का भार है 0.5264 ग्राम, और यहां पर कार्बनिक यौगिक का भार रख देंगे वो ये है 0.5124, और कैलकुलेट कर पर हमें ये मिलेगा 43.71%. नाउ न्यूमेरिकल नंबर 3, 0.156 ग्राम ऑफ एन ऑर्गेनिक कंपाउंड ऑन हीटिंग विद फ्यूमिंग HNO3 एंड NaGNO3 गेव 0.235 ग्राम ऑफ AgI. कैलकुलेट द परसेंटेज ऑफ I आर आयोडीन एलिमेंट इन ऑर्गेनिक कंपाउंड. किसी कार्बनिक यौगिक के 0.156 ग्राम को जब सधुम नाइट्रिक अम्ल और AgNO3 के साथ गर्म किया गया तो उसने AgI के 0.235 ग्राम दिए, तो अब उस कार्बनिक यौगिक में आयोडीन की प्रतिशत मात्रा क्या होगी? नाउ सॉल्यूशन, इसका हल, परसेंटेज आयोडीन इज इक्वल टू एटॉमिक वेट ऑफ आयोडीन दैट इज 127 इंटू वेट ऑफ AgI इंटू 100 अपॉन मॉलिकुलर वेट ऑफ AgI इट इज 235 इंटू वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड. दिस इज द फार्मूला. नाउ वेट ऑफ 127, वेट ऑफ AgI इज 0.235 इंटू 100 अपॉन 235 इंटू वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड इज 165. ऑन कैलकुलेशन इट विल कम 81.41%. Therefore, the percentage of iodine in the given organic compound will be 81.41%. इस सूत्र का हम यूज करेंगे. यहां पर AgI का भार 0.235 रख देंगे और यहां पर कार्बनिक यौगिक का भार 0.16 लिख देंगे, और इसको हल करने पर हमको आयोडीन की प्रतिशत मात्रा निकल आएगी. हमारे लिए आयोडीन की प्रतिशत मात्रा निकली आएगी और योगी 81.41%.